This session is being recorded, and this is Sir Sigur Rebal, and I am your English language instructor, and I will conduct your grammar session. I'm going to introduce my team with you, so you will have an idea that how you are going to attend classes on this platform. And I assure you that you will not find this kind of platform in Pakistan in future and in current conditions. So this is my, not my proud, this is my success. This is my dream that I am trying to deliver a kind of knowledge which nobody is offering in this fee and on this level. This is Fajar Sibur Rahman, and I've been teaching English as a language for 18 years. I am also IELTS instructor. I have been preparing students for IELTS for more than 10 years. And alhamdulillah, students have scored up to 8.5 bands in online classes. And as far as language is concerned, so I am more than 100% sure that you can start speaking fluent English in 2 months. I am not saying correct English. I'm saying fluent English. Point to remember. Keep this point in your mind. You will speak fluent English in 2 months, not correct English. And you know, people do not appreciate fluency. People appreciate correct English. Standard English, standard pronunciation. If you have fluency but you have flaws, no use of fluency. Nobody is going to appreciate you. So try to improve your English, right? And I'm just going to share a few things with all of you regarding I will take hardly 3 minutes, then I'm going to start my lecture, because this thing is very important. Most of the students, they are asking for this and they have no idea about the timings, schedules, and they were WhatsApping or they were sending WhatsApp, they were texting while I was taking class. So I'm going to explain you that how you can manage all these classes. So why? I'm just sharing. Why? And a very good news for all of you. I will share in the session as well as. Please note your timings first. Morning 10 to 12. In 10 to 12 means that, you know, I offer 3 sessions. Compulsory sessions, which you have to attend at any cost. You don't have to miss them. Rest of the session, I don't mind. Grammar, spoken, discussion. These 3 sessions are included in 10 to 12. If you are a part of this class, no problem. These 3 sessions are included in 4 to 6, no problem. And these 3 sessions are included from tomorrow. You can take 8 to 10. Ab dekhi, kal kya hoga? Kal aap 8 se 9 pehle discussion le lijiyega. Kabhi aap chah rahe hain ki bhai 9 se 11 nahi le, aaj main thaki hui hoon. No problem. Aap 8 se 9 discussion lenge, 9 se 10 mera session hoga. Theek hai? Main waise aapko milunga Tuesday aur Thursday. ठीक है ना, कल भी आपकी मेरे साथ मुलाकात होगी. मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे आपकी स्पोकन क्लास होती है. ठीक है, अच्छा. उसके बाद अब अगर 9 टू 11 आप ले रहे हैं तो 9 टू 10 देखिए भी आप मेरे साथ मौजूद है, और इसके बाद आपकी एक डिस्कशन क्लास. उसका लिंक अलग है, यहां पर नहीं होगा.
मैं आपको उसका लिंक फॉरवर्ड करूंगा। डिस्कशन क्लास हमारी 4 बजे स्टार्ट होती है और 11 बजे तक चलती है। मैं अब एक और बात समझा देता हूँ। फर्ज करें आपने सुबह ग्रामर और स्पोकन ले ली 10 से 11, अब आपने 4 बजे से लेकर 11 बजे तक अगर आप डिस्कशन सेशन में बैठना चाहते हैं आप बैठ सकते हैं। 4 से 11 में 7 टीचर्स आती हैं, डिफरेंट टीचर्स होती है, डिफरेंट मेथडोलॉजी होती है, एंड आई एम श्योर दैट यू विल हैव अ वेरी गुड टाइम इन डिस्कशन सेशंस। और यही हमारी सक्सेस का राज है, यही हमारी सक्सेस का राज है। कौन सा राज? That why students start speaking English within 2 months. लोग पूछ रहे हैं मुझसे, भाई हमें भी बता दो क्या करते हो। मैं कहा भाई discussions कराते हैं, spoken कराते हैं, लेकिन भाई इतनी बड़ी फौज को रखना नामुमकिन है। मेरे पास 7 discussion teachers हैं जो आपको services दे रही हैं, and I allow all of you to be a part of 7 discussion sessions. आ गई बात समझ? ठीक है, यू कैन जो अब आप देखे, फॉर एग्जाम्पल आज आप फ्री है, आप आफ्टरनून में 4 to 6 का सेशन में ग्रामर स्पोकन डिस्कशन ले लें। अगर ग्रामर स्पोकन अच्छा, ग्रामर और स्पोकन कोशिश करो, मिस मत करो, डोंट मिस इट। अगर दिन में एक दफा ग्रामर मेरी क्लास ले लिए, ज्वाइन डिस्कशन सेशन। मैं दिन में 3 मरतबा ग्रामर पढ़ाता हूँ क्या? अगर तो ग्रामर कमजोर है, ओके टेक ग्रामर क्लास 3 times, लेकिन मैं अपनी एक क्वालिटी बता दूं, मैं कंटेंट मेरा सेम होता है लेकिन मेरी मेथडोलॉजी डिफरेंट होती है समझाने की। एक दिन किसी दिन ऐसा करके देख लेना, मॉर्निंग का, आफ्टरनून का, नाइट का ग्रामर क्लास देख लेना, कॉन्टेंट सेम पढ़ाऊंगा, स्टाइल डिफरेंट होंगे, बिकॉज पढ़ाने के अंदाज मेरे पास बहुत है, स्टाइल बहुत सारे, नॉलेज बहुत है, तो उस चीज को समझाने के स्टाइल भी डिफरेंट होता है। और जो तीनों सेशन में सबसे बेस्ट सेशन होते हैं वो मैं अपलोड करता हूँ, ठीक है ना, सारे अपलोड नहीं करता। आप प्रोनाउंसिएशन सेशन 6 to 7 हो रहा है, ये सिर्फ 6 to 7 है, ये कॉम्प्लीमेंट्री है, लेना चाहे आपकी मर्जी। रिकॉर्ड नहीं कर रहे हम आजकल इस सेशन को, ठीक है ना। डिस्कशन सेशन मैंने आपको बता दिया, ये हमारा नॉन स्टॉप चल रहे होते हैं, सो यू कैन ज्वाइन डिस्कशन सेशन एनी टाइम। अब टाइमिंग के बारे में कोई सवाल मुझसे ना करे, हम कब ज्वाइन करें। आप 9 से 11 में ज्वाइन करना चाहते हैं, 9 से 11 ज्वाइन करें, ग्रामर स्पोकन डिस्कशन तीनों है आपके पैकेज में, ठीक है। प्रेजेंट सर, प्रेजेंटेशन का नहीं बताया आपने, एवरी फ्राइडे इज प्रेजेंटेशन, एवरी फ्राइडे। आपकी जो स्पोकन क्लास होती है जो आप रात में 9 से 10 में लेंगे, आप उसमें प्रेजेंटेशन देंगे। एंड रिमेम्बर, प्रेजेंटेशन देते वक्त तुम लोग अपनी हालत देखना, वही हालत होगी जो फिजिकल क्लास में होती है, टांगे कांप रही होती है, हाथ कांप रहे होते हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता यू विल किल योर हेजिटेशन, यू विल बूस्ट अप योर कॉन्फिडेंस लेवल इंशाल्लाह। और खुशखबरी, हर सेशन के अंदर एक खुशखबरी देने की मैं कोशिश करता हूँ। आज की एक सबसे बड़ी खुशखबरी जो पब्लिक डिमांड चल रही थी बहुत अरसे से, यहां पर लिख देता हूं। नाउ सैटरडे वोकैबुलरी सेशन ऑन सैटरडे एट 4 PM। सर हम तो ऑफिस में होंगे, हम तो नहीं ले सकते। बेटा मैं सैटरडे को रात 9 से 10 भी 11 पैक होता हूँ अपनी IELTS क्लास में, मेरे पास जो बड़ी मुश्किल से टाइम निकलता है वो मैंने रखा है। वो कैबलरी सेशन स्टार्ट तो होगा 4 बजे, एंड का टाइम मैंने 5 बजे रखा है, 5:30 तक भी जा सकता है, रिकॉर्ड भी होगा, मिल जाएगी आपको वो कैबलरी। और इसमें इतनी वो कैबलरी पढ़ाऊंगा दैट यू विल यूटिलाइज दोज वोकैबलरी इन 6 days, यानी अगले सैटरडे तक आपको वो वोकैबलरी याद भी करनी होगी। और मेरी कोशिश ये है कि आपको 2 महीने के अंदर 3000 words याद करवा दो, ठीक है ना। हम तो ये अपना याद रखिएगा, टाइमिंग मैंने आपको बता दी है। ये आज खुश नसीब है कि आप लोगों के साथ सेशन स्टार्ट हो रहा है, तो आई एम ऑफरिंग यू अ वोकैबुलरी क्लास एज वेल एज एवरी सैटरडे एट 4 PM। आ गई बात समझ, आगे चलते हैं, लेट्स गो अहेड।
ये हमारी पूरी फौज है जो आपको पढ़ाती है, सारी एक टीचर्स एक जैसी है माशाल्लाह, दे ऑल आर यू नो ब्यूटिफुल एंड दे ऑल आर वेल ट्रेन्ड वेल क्वालिफाइड एंड दे ऑल आर माई स्टूडेंट्स। इनमें से मेजॉरिटी मेरी स्टूडेंट हैं जो एक साल डेढ़ साल उससे पढ़ चुकी है ऑनलाइन सेशंस में एंड दे नो हाउ टू कंडक्ट ऑनलाइन सेशंस। आप भी ये कर सकते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ, मैं देखिए एक बात मैंने ये लिखी है और ये हकीकत है, लाइफ टाइम अर्निंग स्किल। आज मैंने आपको ये स्किल दे दिया ना, मेरे साथ रहो चार महीने, मैं तुम लोगों को यूट्यूब पे काम करना भी सिखा दूंगा, मैं तुम लोगों को अभी एक बच्ची के बात कर रही थी लोगो बनाना, ये भी बहुत आसान सी बात है, मैं तुम लोगों को एमएस ऑफिस से फाइवर पे काम करना सिखा दूंगा। सैटरडे को मैं अक्सर इस तरह के सेशंस रखता हूँ, बहुत सारे सेशंस रिकॉर्ड हुए हैं, मैं आपको लिंक फॉरवर्ड कर दूंगा, क्योंकि मैं एक फ्रीलांसर भी हूँ ना, तो मेरे पास ये सारे स्किल है। आई एम अ सोशल मीडिया मार्केटर, आई एम ग्राफिक डिजाइनर, वीडियो एडिटर, कॉन्टेंट राइटर एंड बट आई अर्न फ्रॉम माई लैंग्वेज टीचिंग। मेरा सबसे इम्पोर्टेंट स्किल है मेरी लैंग्वेज स्किल्स और मेरी पूरी ये पीछे फौज जो है। और मैंने कहा है स्टूडेंट से, देखो आज मेरे साथ पढ़ो, कल मेरे साथ पढ़ाओ, फिर अपना सेटअप स्टार्ट करो। साल के बाद आज मेरी दो टीचर्स ऐसी अपने सेटअप चला रही हैं, दुआएं देती रहती हैं, बस दुआएं चाहिए। तो बेटा चार महीने सीखो, चार महीने सर के साथ पढ़ाओ, उसके बाद जिंदगी भर कमाओ। ये लैंग्वेज आपको पता है, आप यकीन नहीं करेंगे, लेकिन मुझे एक हफ्ते में 500 लोग रब्ता करते हैं, कोई मुझे रिप्लाई नहीं करता, मुझे अफसोस नहीं होता है। कल नहीं तो परसों आएगा, परसों नहीं तो तरसों आएगा, क्योंकि ये इसका मसला है हमारे। मैं हर हफ्ते 500 मैसेजेस आते हैं मेरे पास आईएलटीएस के लिए भी और लैंग्वेज के लिए भी। हंसते खेलते 50 लोग ले लेते हैं एडमिशंस, क्योंकि ये उनकी जरूरत है। तो बेटा आप आज सीखो, कल को हमारे साथ पढ़ाओ, उसके बाद एक साल बाद अपना घर बैठे अपने कमाओ। अब तुम इसको मजाक समझो या हकीकत समझो, बट दिस इज अ लाइफ टाइम अर्निंग स्किल। पढ़ाकर नहीं, सिर्फ बोलना सीख लो, सिर्फ बोलना, कम्युनिकेशन स्किल, स्पोकन अगर अच्छी हो गई, ये भी एक फ्रीलांसिंग स्किल है, वॉइस ओवर कर सकते हो और इसको फाइबर पे बेच सकते हो, अपनी आवाज को तुम बेच सकते हो। आप एमएस ऑफिस जानते हैं, आप बहुत कुछ कमा सकते हैं। मैं एक सेशन आपसे अपना लिंक शेयर कर दूंगा स्किल्स का, फ्री लेक्चर्स पढ़े हुए, जाकर सुनना एमएस ऑफिस से कैसे अर्न कर सकते हो इफ यू नो एमएस ऑफिस। ठीक है, चले शेड्यूल समझा दिया, अपनी सारी खूबसूरत टीचर से मिला दिया और मंथली फीस आपको पता है 2000 रुपए। मेरे तमाम सेशन रिकॉर्ड होते हैं, आपके व्हाट्सएप पर आ जाएंगे। स्पोकन क्लासेस, प्रेजेंटेशन, प्रोनाउंसिएशन, डिस्कशन रिकॉर्ड नहीं करते। अब एक सेशन और ऐड कर दिया मैंने आज, वोकैबुलरी सेशन। मल्टीपल शिफ्ट्स आपको मिल रही है, मटेरियल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा हमेशा, कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। सर्टिफिकेट आपको बाय द एंड 2 मंथ्स के बाद सर्टिफिकेट इशू होता है लेवल 1 का, जाना चाहो चले जाओ, लेकिन कोई जाता ही नहीं है, कहते हैं लेवल 2 के बाद ही जाता है, जिसने लेवल 1 को अचीव कर लिया। क्योंकि भाई देखिए, मैंने तो अभी फीस चार्ज ही नहीं की है, मैं तो अभी आप लोगों पर मेहनत कर रहा हूँ, 5 सितंबर तक मेहनत करूंगा कि आपकी बुनियाद अच्छी हो जाए। आपने फीस जमा करा दी है, वो अमानत की तरह रखी रहेगी 5 सितंबर से 5 अक्टूबर, 5 अक्टूबर से 5 नवंबर, 5 नवंबर को आपका लाइव सेशन की एक्सपायरी डेट आ जाएगी। फिर आप लेवल 1 का टेस्ट देंगे, सर्टिफिकेट लेंगे, जाना चाहे मुझे छोड़ के तो चले जाइएगा, ठीक है ना। वीकली टेस्ट, ग्रैंड टेस्ट, आपको प्रीवियस लेक्चर्स की एक्सेस हमेशा यूट्यूब पर मिली रहेगी, आप सुनते रहिए, हमारे डॉलर्स बनते रहेंगे। मॉर्निंग की क्लास का शेड्यूल आपके सामने है, आफ्टरनून की क्लास का शेड्यूल आपके सामने है, आज भी मेरे साथ सेशन होगा, कल भी आपके साथ प्रोनाउंसिएशन सेशन भी आपके सामने है, डिस्कशन सेशन, तमाम टीचर्स डिफरेंट। सिर्फ एक हमारी दोपहर की हमारी स्पोकन टीचर गई हुई है, तो मिस बुशरा हमारी दोपहर की क्लास लेती है, वरना वो भी डिफरेंट होती है। किसी टीचर के पास कोई मल्टीपल सेशन नहीं होता, you enjoy all sessions with different teachers, that's the beauty of SKH spoken english online course, that aapko ek teacher samajhna hai aap dusre teacher ko join kar le bhai, no problem, aaj ye baat aapne sahi ki hai। sir aap padhate kya hai, padhate bhi hai kuch ya baatein karte hain? bilkul padhate hain beta, ye aapke samne aa gaya, dekh lijiye, ye jo main jitna kuch padhaunga ye इसका मैंने आपको नोट्स फॉरवर्ड कर दिए हैं व्हाट्सएप के ऊपर,
इट्स गोना बी फ्री ऑफ कॉस्ट. पूछे क्यों? वो इसलिए क्योंकि बेटा दिस, एम आई ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू? क्या आपको मेरी आवाज आ रही? चैट में बता दें मुझे. अच्छा, ये जो मैं जितना कंटेंट आपके पास नजर आ रहा है ना बेटा, ये आपका बेसिक लेवल है. मैंने आपसे शेयर किया था कि बेटा ये स्पोकन इंग्लिश का ही कोर्स है. लोग स्पोकन इंग्लिश को मैं 2 दिन पढ़ाता हूँ, बाकी दिन आपको स्पोकन ही मिलेगी. 4 बजे से लेकर 11 बजे तक डिस्कशन सेशन में बैठे रहो. लेकिन क्या फायदा, क्या फायदा कि 2 महीने के बाद भी तुम्हारी हालत वही हो जो तो पहले थी? ठीक है ना? So you have to improve your knowledge as well as. मेरे 2 सेशन 1 हफ्ते भारी होते हैं. आज सुन लेना पूरा सेशन सुनना, फिर तुमको 1 हफ्ते में भी वो पूरा कर लो ना तो मैं तुम्हें सलाम करूंगा. इतना पढ़ाता हूँ मैं 1 सेशन के अंदर. ये आपका बेसिक लेवल है. इट इज एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट. आपने फीस जमा करा दी है, मैंने बता दिया है, मैंने चार्ज नहीं किए. मीटर स्टार्ट ही हुआ है, मीटर 5 सितंबर से स्टार्ट होगा. ठीक है? फिर ये है आपका टेंसेस प्लस स्ट्रक्चर्स. टेंसेस, आप अगर आप कहते हैं टेंसेस आते हैं तो भाई आप में की जबान पर फ्लुएंसी होगी. मेरे स्टूडेंट्स अभी अगर आप डिस्कशन सेशन में जाए, दे ऑल आर स्पीकिंग फ्लुएंट इंग्लिश. दे हैव स्पेंड ओनली 1 मंथ. जितने स्टूडेंट्स बैठे, दे हैव स्पेंड 1 मंथ, 1.5 मंथ, 2 मंथ, एंड दे आर स्पीकिंग फ्लुएंट इंग्लिश, एंड नाउ दे आर शिफ्टिंग टू लेवल 2. आप डिस्कशन सेशन में जाएंगे तो आपको कुछ ऐसे स्टूडेंट्स नजर आ जाएंगे. आप कहेंगे यार ये तो पुराने लग रहे हैं. पुराने कितने पुराने? 2 साल भाई, 2 महीने. इससे ज्यादा पुराना कोई स्टूडेंट नहीं है हमारे पास. 2 महीने पुराने स्टूडेंट आपको मिलेंगे एंड दे आर स्पीकिंग फ्लुएंट इंग्लिश. आपके अंदर भी वो जरासीम आ जाएंगे इंशाल्लाह, अंग्रेजी बोलने वाले. टेंसेस गिव यू फ्लुएंसी. टेंसेस प्लस स्ट्रक्चर्स. आपने टेंसेस पढ़े थे लेकिन आपने इंग्लिश में पढ़े थे, लैंग्वेज में नहीं पढ़े थे. अब आप लैंग्वेज पढ़ने जा रहे हैं. लैंग्वेज को पढ़ाने का स्टाइल डिफरेंट होता है. वो स्टाइल आपके सामने आ जाता है. आगे चलते हैं. ये है आपका एडवांस लेवल. 2 महीने आपका प्रोफेशनल लेवल चलेगा. 2 महीने 2 हफ्ते. 2 हफ्ते फ्री है, होता है ना? आप अभी रिचार्ज करवाए, 2 हफ्ते फ्री बैलेंस पाए. हमने भी कहा है आप 22 अगस्त को अपना अकाउंट रिचार्ज करवाएं, 2 हफ्ते फ्री, 5 सितंबर से फीस चार्ज होगी. जो 29 अगस्त से ज्वाइन करेंगे उनका 1 हफ्ता फ्री, 5 सितंबर से फीस चार्ज होगी. अच्छा, ऑफर है, ऑफर से फायदा उठा भाई. अच्छा, देखिए रिजल्ट ना मिले ऐसा हो नहीं सकता. ठीक है ना? आपको कम से कम 2 घंटे और ज्यादा से ज्यादा कोई लिमिट नहीं है. पूरे दिन बैठे रहो. मेरी कुछ स्टूडेंट ने पूरे दिन बैठी है, हर डिस्कशन क्लास में बैठी है. बट आई अप्रिशिएट. हीरा बन जाएंगे, हीरा. कल को दुआएं देंगे पूरी जिंदगी. जब पैसा कमाएंगे ना, दे विल प्रे फॉर. आज भी बहुत सारी स्टूडेंट है जो दुआएं करती है. बिकॉज आई हैव गिवन देम अ स्किल. जो आपको नॉलेज दे दे और स्किल दे दे ना बेटा, आप उसको जिंदगी भर नहीं भूलते. And this language is a skill. Language is a skill. Learn it and earn from it. आप लैंग्वेज को सीखे और कोई स्किल ना सीखे, लैंग्वेज सीख ले. आपको कंप्यूटर नहीं आता, थोड़ा बहुत कंप्यूटर चलाना सीखे, क्योंकि आपको ऑनलाइन पढ़ाना होगा. जूम पर आप पढ़ रहे ना, पढ़ते पढ़ते आपको यूज करना आते. ठीक है, चले. Let's start today's session. This is perseverance is the key to success. मुस्तकिल मिजाजी कामयाबी की चाबी है. आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू बी रेगुलर इन एवरी सेशन. हर सेशन में रेगुलर होना है बेटा. यू डोंट हैव टू टेक अ डे ऑफ. छुट्टी नहीं करनी है. मेरी कल ग्रामर क्लास बिल्कुल होगी. मॉर्निंग में 10 से 12 लूंगा, दोपहर में कल 4 से 5 लूंगा, सुबह में 10 से 11 और रात में कल 9 से 10. ठीक है ना? 3 क्लासेस लूंगा कल. मेरी ग्रामर क्लास होती है 2 दिन. इस हफ्ते होगी ट्यूजडे और अगली होगी फिर थर्सडे. डोंट बंक ऑफ योर ग्रामर स्पोकन एंड डिस्कशन क्लासेस. डोंट मेक लेम एक्सक्यूजेस. छुट्टी नहीं करनी, बातें नहीं बनाने, बच्चों वाली बातें नहीं करनी. रोज आना, 2 घंटे मैनेज करने आप. ठीक है ना? आगे चलो.
pillars of English language. Sir, I want to learn English. Yes, beta, everybody is here to learn English. सबसे पहली और बुनियादी बात, तमाम स्टूडेंट्स की भरपूर तवज्जा, यू हैव टू इम्प्रूव योर प्रोनाउंसिएशंस फर्स्ट. वी आर नॉट गुड एट प्रोनाउंसिंग वर्ड्स. आई स्टिल लिसन टू डिफरेंट वर्ड्स. आई कीप लिसनिंग बिकॉज आई वॉन्ट टू इम्प्रूव माई सेल्फ. बट यू नो, आई डोंट साउंड लाइक अ नेटिव स्पीकर. आई डोंट साउंड लाइक एन अमेरिकन और ब्रिटिशर. बट आई ट्राई टू स्पीक every single word crystal clear with the standard pronunciation. baat samajh aayi meri? main na native speaker ki tarah meri zuban nahi hai, na main american hu na main british hu, lekin main jab bolta hu to main apne har alfaz ko waazeh clear aur standard pronunciation ke mutabik bolne ki koshish karta hu. ye ek acche speaker ki aur ek acche language communicator ki nishani hai. This is not our language. ये हमारी ज़बान नहीं है. But we have to follow the standard. अब देखे, हम किसी के pronunciation से उसकी काबिलियत को judge नहीं कर सकते. ये बात याद रखिएगा. But sometimes आपके कुछ pronunciation ऐसे होते हैं जो मैं कहता हूँ नहीं होने चाहिए. मैंने बड़े काबिल लोगों को स्क्रीन को स्क्रीन बोलते सुना है, लेकिन मैं उस पर उन तनकीद नहीं करता. पूछे क्यों? एज अ लैंग्वेज रिसर्चर हूं, इसलिए तनकीद नहीं करता क्योंकि आपकी जो पहली जबान है, जो आपकी फर्स्ट लैंग्वेज है, उसका आपकी दूसरी लैंग्वेज पे असर पड़ता है. इफ योर फर्स्ट लैंग्वेज इज पंजाबी एंड योर सेकेंड लैंग्वेज इज उर्दू एंड योर थर्ड लैंग्वेज इज इंग्लिश, आप स्क्रीन को स्क्रीन बोल सकते हैं. But this is not a standard. I have few teachers, they belong to Punjab. They are English teachers, but they screen visible. मैंने बड़े काबिल, नाम नहीं बोलूंगा, बड़े इज्जतदार लोग हैं, काबिल लोग हैं. But I have was listening to his interview on TV. He said the same word screen. But I am not criticizing. This is just because of your first language. तो आपकी first language ने अंग्रेजी को बिगाड़ दिया. अगर आप पठान है तो आइडियल हो जाएगी. आप पठान है, आप आइडियल हो जाएंगे. जब आप अंग्रेजी बोलेंगे आप बिल्कुल अंग्रेज के बच्चे लगेंगे. क्यों? आपका जो लहजा है, पश्तो का जो लहजा है, वो अंग्रेजी जबान से मिलता है. मेरी बात समझ आ रही है आप लोगों को? आर यू गेटिंग माई वर्ड्स? आर यू गेटिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू मेक यू अंडरस्टैंड? दैट योर फर्स्ट लैंग्वेज हैज अ शैडो ऑन सेकेंड लैंग्वेज. योर फर्स्ट लैंग्वेज इफेक्ट्स your English language. You can never sound like a Britisher. You can never sound like an American speaker. और फिर लोग आपको बेटा इतने लंबे लंबे चैट्स नहीं पढ़ सकता. पढ़ लेता हूँ लेकिन आपके लिए. जॉब करते हमारे लिए ये जरूरी था कि हम एक्सेंट. अच्छा, अब देखिए एक्सेंट की बात हुई. किसी ने कहा एक्सेंट के ऊपर थोड़ा सा मैं साउंड पर बात कर रहा हूँ. आपका रेलेवेंट बात है तो मैं आपकी बात को कोट कर रहा हूँ. काबला बेटा, एक्सेंट का ताल्लुक आपकी L1 से है. किसी भी काबिल आदमी से जो लैंग्वेज पढ़ाता है उससे जाके भी डिस्कस कर लेना. अगर आपकी उम्र 1 साल से लेकर 10 साल तक है, यू कैन इम्प्रूव योर एक्सेंट. इफ नॉट, अगर आप 18 साल की हो गई, आपका जो ऑर्गन्स ऑफ स्पीच है ना, ऑर्गन्स ऑफ स्पीच में आपका विंड पाइप, आपका एपिग्लॉटिस, आपके लिप्स, आपकी टंग, आपके टीथ, आपका अपर पैलेट, आपके लोअर पैलेट, आपका सॉफ्ट पैलेट, ये सब पहली जबान बोलने पर डेवलप हो चुका है. अल्लाह पाक ने बना दिया इसको. अब मैं उर्दू स्पीकर अगर पंजाबी बोले या सिंधी बोले, कभी वैसा नहीं लहजा ला सकता. तो बेटा याद रखो, वो लहजा कभी नहीं आएगा. हाँ, आ सकता है, लेकिन तुम उस लहजे में जिंदगी भर नहीं बोल सकती. वक्ती तौर पर बोलोगे. दैट इज कॉल्ड मॉडिफाइड एक्सेंट. याद रखो टर्म, मॉडिफाइड लैंग्वेज कहलाती है वो. आप अपने आप को मॉडिफाई कर ले. वो कैसे? बहुत आसान. एक्सेंट की ट्रेनिंग बहुत आसान है. पैसे किसी को देने की जरूरत नहीं, मुझे भी नहीं देना.
अगर एक्सेंट अमेरिकन सीख रहे हैं और ब्रिटिश है, एक गोरे को सुनना शुरू कर दो और उसके साथ उसको रिपीट करो 20 दिन तक, करो तुम उस गोरे की तरह हो जाओगे, सुबह से लेकर रात तक उसी को सुनो। एक्सेंट इंप्रूव करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है, कॉपी नेटिव इंग्लिश स्पीकर्स, अमेरिकन और ब्रिटिश, व्हाटएवर यू वांट टू डू। इफ यू वांट टू इंप्रूव योर एक्सेंट, लिसन टू नेटिव स्पीकर्स, देयर इज नो अदर वे आउट। और मैं कहता हूं 6 महीने के लिए लंदन चली जाओ, यू विल इंप्रूव योर एक्सेंट, देयर इज नो अदर वे आउट। कोई इसके लिए लर्निंग, कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं है। Listen to the native speaker, you will improve your accent. Fluency, SK join कर लो, fluency आ जाएगी, right? And I want you to improve your standard pronunciation. मेरा आप सबसे एक सवाल है, इतने आप लोग मुझे तवज्जो से सुन रहे हैं, thank you very much. Is it possible to improve pronunciation within a week or in 24 hours? Week तो बहुत दूर है, मैं कहता हूं क्या 24 घंटों में ये मुमकिन है कि हम अपने pronunciations को improve कर लें, कि हम standard पर आ जाएं, हमारे जो रोजमर्रा के बोलने वाले अल्फाज है अगर हम उनको सुन लें। मैं ये नहीं कह रहा listen to all millions of vocabulary, no, it is not possible. बट अगर हम कुछ वर्ड्स को सिलेक्ट कर लें, और वो वर्ड्स हम नहीं, हमारी क्या औकात, हम कौन लोग हैं, हम तो खाक भी नहीं है गोरों की जो जिन्होंने अंग्रेजी बनाई है। हाँ, अगर हम ये जैसे ऑक्सफोर्ड वाले हैं, इन्होंने हमें 3000 वर्ड्स दिए, इन 3000 वर्ड्स की ऑडियो अवेलेबल है, आप इन 3000 वर्ड्स की ऑडियो विद वीडियो अगर आप देखना शुरू कर दें, 2 घंटे के अंदर आप सारे के सारे प्रोनाउंसिएशन सुन लेंगे। कोई रूल्स नहीं पढ़ने आयशा, सिर्फ सुनना है। रूल्स पढ़ने में बहुत टाइम लग जाएगा ना, वी हैव ओनली 2 आवर्स। आपको पता है ऑनलाइन लर्निंग इज 5 टाइम फास्टर देन फिजिकल लर्निंग। ऑनलाइन लर्निंग इज faster than, मैं सिर्फ लैंग्वेज लर्निंग की बात कर रहा हूँ, academic की बात नहीं कर रहा, academic तो फेल हो गई है। Language learning is 5 times faster. मैंने यही 3000 words, आप यकीन करें, एक एक वर्ड को लिख कर सुना था कि how this word sounds, और अब ये जिंदगी में कितना आसान हो गया है आइए देखिए। आपको सिर्फ कहा अपने मोबाइल फोन में YouTube खोलना है, YouTube पर आप जाएंगे और आप जाकर क्या लिखेंगे, आप सिर्फ जाकर लिखेंगे 3000 keywords। आपने 3000 keywords लिखा, जैसे ही आप 3000 ऑक्सफोर्ड भी लिख दीजिएगा, जो बहुत सारे लोगों ने ये वीडियोस डाली थी, आपने जैसे 3000 keywords लिखा, आपके पास देखे ये वाली वीडियो जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ ना, आप ये वाली वीडियोस को लाजमी तौर पर 3000 keywords, I'm just sharing on your screen. वो publicly हम social media, YouTube पे जाते हैं, share नहीं करते, खतरनाक ads चल रहे होते कभी कभार। So, by advertising on YouTube, I catch the eye of my ideal customers at the right time. I can connect with someone like Abhi. ये आ गया आपके पास 3000 वर्ड्स। अच्छा, अब ये 3000 वर्ड्स आप देखिएगा, स्क्रीन आ रही होगी बेटा आपके पास, नाउ इट्स विजिबल, सबा कैन यू सी द स्क्रीन? चलो अच्छा, अब आप ये देखिए, ये देखिए मैं इन वर्ड्स को प्ले कर, अब देखिए। अच्छा, आप इन वर्ड्स के सिर्फ प्रोनाउंसिएशन को सुन रहे हैं, अगर थोड़ी सी नॉलेज और इंप्रूव कर दी जाए आपकी, तो आप जब इन वर्ड्स को सुनेंगे तो आपके जहन में वो चीज आएगी,
स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता मैं आपसे दो टर्म्स का इस्तेमाल कर रहा हूं, कभी आपने इन दो टर्म्स के बारे में सुना है, इंटोनेशन और स्ट्रेस? हाँ सर सुना है, ये तो हर वक्त मुझे रहता है स्ट्रेस। नहीं बेटा मैं प्रोनाउंसिएशन के एतबार से बात कर रहा हूँ, लैंग्वेज के एतबार से बात कर रहा हूँ। कभी आपने, मुझे ईमानदारी से बताइएगा, इन दो वर्ड्स के बारे में सुना है? ये दो टर्म्स आपने सुनी है, इंटोनेशन एंड स्ट्रेस, कि जब हम किसी वर्ड को या किसी सेंटेंस को बोलते हैं तो हम इस चीज का ख्याल रखते हैं। कभी आपने जिंदगी में इन टर्म्स के बारे में सुना? मुझे चैट में बताइएगा प्लीज, या आप क्रॉस लगा सकते। नहीं सुना, नहीं सुना, तीन लोग, बाकी लोग सो रहे, रिस्पॉन्स नहीं कर रहे या खाना खा रहे। मैं बहुत ज्यादा इंटरैक्टिव क्लास लेता हूं। सही, ठीक है। अब याद रखिए, जब कोई वर्ड प्रोनाउंस किया जाता है ना, तो उस पर आप अगर गौर करें तो कहीं पर स्ट्रेस होता है। ये नहीं बोला एब्सेंट, ऐसे भी बोला उसने। अगर आप हर वर्ड को गौर से सुने तो देखिए उसमें आपको थोड़ा सा स्ट्रेस नजर आएगा। इसने ब के ऊपर, एब्सोल्युटली ब के ऊपर इसने स्ट्रेस किया। सुने और दोबारा उसने ऐसे ही किया, इसमें कोई स्ट्रेस नहीं था। अब्यूज, यहां पर स्ट्रेस आया, ये आया स्ट्रेस, आया ना एक्शन। ये जब देखो हल्की सी एक, मैंने आपको हल्की सी एक रास्ता दिखाया कि when you listen to the pronunciation, इस चीज को फॉलो करो और उस चीज को कॉपी करो। आप सिर्फ ये ना कहें एक्सेंट, आप ये ना कहें एक्सेंट। अब आप इसको दोबारा सुनिएगा, ये क्या कहती है, हर वर्ड को दोबारा सुन लें। एब्सेंट, एक्सेंट को सुनिएगा, आई बात समझ। डोंट से एक्सेंट, नो स्ट्रेस। सो ये छोटी छोटी चीजों को अपने कानों के अंदर लेकर जाना है और दिमाग में बिठाना है, एंड देन यू हैव टू यूज द सेम स्टाइल। अगर एक एक वर्ड को इम्प्रूव कर लिया तुम लोगों ने, फिर जब तुम्हारे पास फ्लुएंसी का लेवल शुरू होगा जो प्रोफेशनल लेवल है, फिर बताओ मजा आएगा या नहीं आएगा? फिर लोग आपसे कहेंगे यार कहां से अंग्रेजी सीखे। यार ये है बेसिक नॉलेज विच स्टूडेंट्स डू नॉट हैव, दे आर डिप्राइव्ड ऑफ सच काइंड ऑफ नॉलेज। वोकैबुलरी याद कर ली है भाई, उसको याद किया है तो स्टाइल भी तो हो ना उसको, बोलने का स्टाइल, इंटोनेशन और स्ट्रेस। ठीक है बेटा, चले। तो अब आपका पहला टास्क ये है कि आपको ये 3000 वर्ड्स सुनने हैं, और सुनने का पहला मकसद है सिर्फ और सिर्फ साउंड, और साउंड के अंदर दो चीजों का ख्याल रखें, इंटोनेशन और स्ट्रेस। इंटोनेशन एक वर्ड के ऊपर आपको नजर नहीं आएगी, स्ट्रेस कम से कम आपको नजर आ जाएगा। सेंटेंस जब आता है तो इंटोनेशन आ जाती है, जैसे अच्छा, याद आया आपको आमिर खान का, अच्छा अच्छा याद आ गया, इमरान खान कह रहा हूं, आमिर खान का पीके के अंदर उसने अच्छा के ऊपर स्ट्रेस किया था, अच्छा अच्छा। तो ये होती है इंटोनेशंस की, आपकी आवाज में उतार चढ़ाव, दैट हेल्प्स यू टू अंडरस्टैंड। मैंने अफशा से एक बात कही, यू आर गोइंग, अफशा उठी और चली गई। मैंने अफशा से कहा यू आर गोइंग बट इट्स जस्ट 9:43, यू आर मूविंग। अब ये जुमला तो अफर्मेटिव है, लेकिन मेरी साउंड, इट साउंड लाइक अ क्वेश्चन। सो समटाइम्स बेटा आपका जो लहजा होता है वही आपकी बात को समझा रहा होता है। इट डज नॉट मैटर
what your sentence structure is. आगे बात समझ, ठीक है ना? Sound के बाद दूसरी problem है syntax, सबसे बड़ी problem. अल्फाजों की तरतीब सबसे ज्यादा बिगड़ी हुई है. सिंटेक्स सिंटेक्स सिंटेक्स, कंटेंट वर्ड्स वर्सेस स्ट्रक्चरल वर्ड्स, ये दो टर्म्स मैंने अपनी जिंदगी में नहीं सुनी थी. टेफल में बैठा हुआ था क्लास में, सलीम अंसारी साहब की, अल्लाह पाक उन्हें जिंदगी दे, हमारे उस्ताद, उन्होंने ये बात हमें बताई और वहां उस दिन मैंने इस बात को क्लिक किया, Why are we weak in English? हमारी लैंग्वेज, हमारे स्टूडेंट्स की लैंग्वेज में प्रॉब्लम क्या है. फिर हमने उसके ऊपर एक छोटी सी वर्कशॉप भी रखी, हमने रिसर्च भी की, 9 मैट्रिक के स्टूडेंट्स की हमने राइटिंग्स को उठाया और उसमें गलतियां निकाली. तो उसमें ज्यादातर जो गलतियां थी वो आर्टिकल्स, प्रेपोजिशन और कंजंक्शंस की थी. बच्चों को पढ़ाई नहीं जाते, लेकिन आप मुझे बताइए वो कौन सा इम्तिहान है जहां पर आर्टिकल्स और प्रेपोजिशन का टेस्ट नहीं होता. बीकॉम, बीए, बीएससी, इंटर, मैट्रिक, सीएसएस, जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स है, एमकैट, ईकैट, बीकैट, सब जगह, सेट में भी आप चले जाए, जीआरई में भी चले जाए, इवन आईएलटीएस राइटिंग और आईएलटीएस रीडिंग और लिसनिंग के अंदर भी आर्टिकल्स और प्रेपोजिशन का बड़ा काम है, बड़ा किरदार है. मैं सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ? आर्टिकल्स प्रेपोजिशन आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और यही हमारे बर्बाद हुए हैं. आप देख ले, एक छोटा सा सेंटेंस मैंने लिखा है, He went to Lahore with his friend by PIA to attend an important meeting, but the meeting or event, but the event cancelled and he came back by train on Sunday. कितने preposition, कितने articles और कितने मैंने conjunctions का इस्तेमाल किया है. जब आज से पहले आपने language को read किया, ईमानदारी से बताना, कभी articles, prepositions और conjunction को focus किया? फोकस किया कभी? कभी भी नहीं. हमारा कभी ये फोकस नहीं हो यार, बताया ही नहीं हमें. मुझे भी आज अफसोस होता है, हमें कभी नहीं बताया. हमारे स्टूडेंट्स को आज भी कोई नहीं बताता, बस एक मैं ही रह गया हूँ, शायद मैं ही बता रहा हूँ कोई पाकिस्तान को, मुझे लग रहा है, और तो कोई भी नहीं बताता. मेरे 18 साल में मैंने कहीं नहीं देखा किसी स्टूडेंट से नहीं सुना, हाँ हमारे लैंग्वेज के टीचर ने ये बात बताई थी. मेरा एक स्टूडेंट होगा तो जरूर बताएगा अपने स्टूडेंट्स को, ठीक है ना? कल जरूर बताना अपने स्टूडेंट्स को, बेटा आर्टिकल्स, प्रेपोजिशन, कंजंक्शन, ऑक्सिलरी वर्ब्स, ये ऐसा ही है कि आपने क्या किया है, आपने अपनी जो है वो एक, आप घर बनाने जा रहे हैं और घर बनाने के लिए आपके पास सब चीजें हैं, पानी और लेबर नहीं है, बना लो घर. भाई पानी नहीं है तो और लेबर नहीं है तो घर कैसे बनेगा? चले लेबर भी है, मैं कहता हूँ पानी नहीं, प्रेपोजिशन नहीं है, बना लो तुम अपनी अंग्रेजी. और यही गलतियां हैं, मान ले आप ये बात, दीज आर योर मिस्टेक्स. आप जानना चाहते हैं ना, पूछना चाहते हैं मिस्टेक्स क्या है, बेटा यही मिस्टेक्स है, आर्टिकल्स, प्रेपोजिशन, कंजंक्शंस. तो सर आप कुछ करें ना, कोई सोल्यूशन दें. अरे जब मसला बताया तो बेटा सोल्यूशन भी देंगे. आज रात 11 बजे आपके पास आर्टिकल्स, प्रेपोजिशन की पीडीएफ पहुंच जाएगी इंशाल्लाह. 11 से 11:15 भी हो सकते हैं, 11 बजे मेरी क्लास खत्म होगी, फिर खाना खाऊंगा, नमाज पढ़ूंगा, बाकी खिदमत थोड़ी करूंगा, फिर बच्चे सुलाऊंगा, फिर बेगम को थोड़ा सा देखूंगा कि वो इजाजत दे तो मैं आकर दोबारा 1:30 बजे आपका सारे मामला अपलोड कर दूं, ठीक है ना? मिल जाएगा लेकिन आपको मटेरियल. आपके पास 10 दिन है, 5 सितंबर से पहले पहले आर्टिकल्स के पीडीएफ को बिल्कुल पानी की तरह पी जाना, प्रेपोजिशन की पीडीएफ पी जाना, सॉल्व कर लेना उसको पूरा, और जो मैं रिकॉर्डेड लेक्चर भेजूंगा आर्टिकल्स पर वो सुन लेना, टेस्ट भेजूंगा वो दे देना, 10 दिन का वक्त है. कंजंक्शन सर, कंजंक्शन बेटा पूरा प्रोफेशनल लेवल में कंजंक्शन हर जगह ऐड किए गए, ऑक्सिलरी वर्ब ये 10 दिन में सर का बात है, ये मसला हल हो जाएगा. आ गई बात समझ? यहां तक बात तमाम स्टूडेंट्स को बहुत अच्छे से समझ आ गई, कोई परेशानी, कोई मुश्किल. अब दूसरा काम, दूसरा असाइनमेंट. सर अभी आपने अभी बेटा सुन तो लो, आज तक कंटेंट वर्ड्स को पढ़ा है, नाउन, वर्ब, एडजेक्टिव और एडवर्ब. लेकिन आज भी अगर स्टूडेंट से ये सवाल पूछो
कि बेटा जरा बताना यहाँ पर इस सेंटेंस में ये जो वेंट लिखा हुआ ये क्या है, ये जो फ्रेंड लिखा हुआ ये क्या है, ये जो कैंसिल है ये इवेंट है, ये इम्पोर्टेंट है, ये है क्या? सर वर्ड है, अबे तो नाउन है, वर्ब है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब है। हमारा स्टूडेंट ही बेचारा याद ही नहीं कर पाता। तो एक काम आप क्योंकि करने जा ही रहे हैं, कौन सा काम सर? भूल जाते हैं आप लोग, भाई ये वर्ड सुनने ही जा रहे हैं आप लोग, ठीक है ना? जब आप ये वर्ड सुन ही रहे हैं तो साथ में एक काम और कर ले, देखिए आगे लिखा हुआ है नाउन, नाउन एडजेक्टिव, नाउन। मैं इसका एक फॉर्मूला भी बता रहा हूं, मेरा सैटरडे का जो सेशन होगा ना बहुत इंपॉर्टेंट होगा, वोकैबुलरी को कैसे याद किया जाता है और कैसे इनहेंस किया जाता है ये बताऊंगा इस सेशन में जो मैं सैटरडे को कंडक्ट करूंगा। ये देखो मैं आप लोगों को बता रहा हूं, EDGE, IRE acquired, across, act, action, active, IVE, activity, TY, सर ये आप क्या बता रहे हैं? OR, आखिर में आपके पास AL, LY, LY वाले जो होते हैं वो adjective होते हैं, adverb होते हैं ज्यादातर। अभी देखो LY का तुम्हें फिर कोई टकराएगा, आई ओ एन वाले ज्यादातर नाउन होते हैं, ए एल वाले ज्यादातर एडजेक्टिव होते हैं। अभी तुमने जो बात मैंने संडे कही है वही बात अभी आप देखिएगा आपको नजर आ जाएगा, टी आई ओ एन नाउन। यानी कि आप एक वर्ड की एंडिंग को देखकर बता सकते हैं कि ये नाउन है, ये एडजेक्टिव है, ये वर्ब है। ई डी, ए जी ई, तो सर इन वर्ड्स को कहते क्या है बेटा? ये कहलाते, याद करो बचपन में उर्दू में पढ़े थे, सापके लाहिके, M-E-N-T आ गया दोबारा नाउन, याद करें बचपन में पढ़े थे सापके और लाहिके। अंग्रेजी में कहते हैं प्रेफिक्स एंड सफिक्स, ये वर्ड बिल्डिंग में बहुत काम आते हैं जो मैं सैटरडे को के सेशन में पढ़ा रहा हूँ। सैटरडे का जो मेरा सेशन होगा दैट्स गोना बी वेरी इंपॉर्टेंट सेशन फॉर वोकैबुलरी, ठीक है? मैं थोड़ी सी बातें भी आपसे शेयर कर रहा हूँ, शायद आपका जहन खुल जाएगा, क्योंकि अभी आप लोग आज से ही इस असाइनमेंट पे काम शुरू करेंगे जैसे ही आप ये लेक्चर सुनेंगे। अब आप फर्ज करें आज आप वोकैबुलरी की तरफ जा रहे हैं, आप नए किसी भी नए वर्ड को याद करते हैं तो याद रखें आपको कौन से वर्ड्स को फॉलो करना होता है। सबसे पहली चीज है बेटा याद रखो प्रोनाउंसिएशन, जो काम मैंने तुम्हें दे दिया है प्रोनाउंसिएशन याद कर लो। अच्छा, प्रोनाउंसिएशन के बाद दूसरा काम, प्लीज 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 प्लीज, ये काबिल से काबिल लोग की बहुत बुरी है, मैंने जिंदगी भर इस पर बड़ा काम किया है तो अब शर्मिंदगी नहीं होती, और आज उसका मुझे रिजल्ट मिल रहा है। ऑनलाइन टीचिंग करता हूँ तो स्पेलिंग लाइव लिख रहा होता हूँ, कहीं पर गलती ना हो जाए। हमारे कुछ दोस्त ऑनलाइन पढ़ाते ही हैं इसी डर से, यहाँ पे यार स्पेलिंग मिस्टेक्स हो जाएगी, हाँ तो भाई पढ़ना था ना, याद करनी थी। तो बेटा प्रोनाउंसिएशन जब याद हो जाए तो उस वर्ड की स्पेलिंग भी याद कर लो, और उसके बाद उसकी फैमिली, वर्ड फैमिली, उसके बाद उसकी वर्ड फैमिली याद करो। वर्ड फैमिली समझ रहे हो? वर्ड फैमिली से मुराद है ये वो वर्ब है, तो फिर उसका नाउन क्या होगा, फिर उसका एडवर्ब क्या होगा, फिर उसका एडजेक्टिव क्या होगा। हाय अल्लाह सर इतना कुछ, बेटा अगर एक वर्ड याद करो, एक वर्ब याद करो तो उस वर्ब का नाउन भी, एडवर्ब भी और एडजेक्टिव भी। और इसको वर्ड फैमिली याद करने के लिए हमें क्या याद करना पड़ता है? प्रेफिक्स, और दूसरी चीज क्या है? सफिक्स। ये सर आपको सैटरडे को पढ़ा रहे हैं, ये एक्स्ट्रा सेशन होगा, ठीक है? उसके बाद दूसरी चीज है बेटा उसकी मीनिंग याद करो, मीनिंग के बाद उसका एक सेंटेंस एग्जाम्पल लिखो। सेंटेंस जब लिखोगे, सेंटेंस लिखो या फ्रेज लिखो बेटा, जब आप सेंटेंस और फ्रेज लिखेंगे तो फिर अब मैं कहता हूं चलो ठीक है, लेकिन एक चीज और बता देता हूं, कोलोकेशन, कोलोकेशन को याद करो। अब इसमें से कौन सी चीज समझ नहीं आ रही? प्रेफिक्स सफिक्स समझ आ रहे, मीनिंग्स चले, अब मीनिंग्स के ऊपर मैं बात कर रही हूं, इसका स्क्रीन शॉट ले लो, बहुत सारे लोग गायब हो जाएंगे मुझे पता है, फ्री सेशंस को ज्यादा लोग एंजॉय करते हैं। कोलोकेशन, लेकिन नॉलेज मिली है आज, ये नॉलेज
मैं ये नहीं कह रहा कि कोई ऐसा पढ़ा नहीं सकता, भाई कोई पढ़ाता ही नहीं। लैंग्वेज टीचर्स आपको ऑनलाइन शायद ऐसी नॉलेज डिलीवर करते हुए नहीं मिले, और जो लैंग्वेज पढ़ा रहे हैं वो लूट रहे बच्चों को, पढ़ा रहे हैं। तो मैं उन सबको एक मैसेज दे रहा हूँ जो सुन रहे हैं मेरी बात को, भाई बच्चों को पढ़ा भी लिया करें, लूटा मत करें, ठीक है ना। क्योंकि मेरे पास बहुत सारी स्टोरीज रोज आना आती है कि हमें उन्होंने लूटा, हमें उन्होंने लूटा। तो बेटा लूटने वाले बहुत है। अब आज मैं आपको एक चीज सिखा और बता रहा हूँ। अब सर आपको बता रहे हैं, देखिए एक डिक्शनरी है, उस डिक्शनरी को अपने पास डाउनलोड कर ले, थोड़े पैसे हो तो पूरे साल की परचेज भी कर सकते हैं, वरना उसका क्रैक वर्जन भी मिल जाता है, उसका क्रैक वर्जन भी मिल जाएगा। आजकल तो हर चीज क्रैक मिल जाती है, लेकिन मेरा दिल कहता है वो चोरी होती है, तो मैं क्रैक कभी भी डाउनलोड नहीं करता, पैसे देता हूँ, ठीक है ना। पैसे देकर मेरा जूम भी पैसे पे चलता है, वरना इसका भी क्रैक अवेलेबल है। अच्छा, आपको जाना है ऑक्सफोर्ड एडवांस लर्नर, बस 5 मिनट है, उसके बाद आप लोग अपने डिस्कशन क्लास में जाएंगे, वहां पर आप बोलना चाहे तो बोले, कोई आपको रोकेगा नहीं, ठीक है ना, टोकेगा नहीं, जितना बोलना है आपको वहां बोले। ऑक्सफोर्ड एडवांस लर्नर्स, जितने लोग बैठे डिस्कशन क्लास का लिंक अलग होगा, अगर आपके पास ना हो तो वो आप उससे मांग लीजिएगा, ठीक है। मेरी फौरन उसके बाद दूसरी क्लास स्टार्ट हो जाएगी। अब ये देखिए आपके सामने आ गई बेटा ऑक्सफोर्ड एडवांस लर्नर। मैंने आपको लगता है कि हमें गेट आता है, बेटा नहीं आता। ये देखो गेट, मैं सिर्फ गेट लिख रहा हूँ, तुम लोगों को गेट का मतलब नहीं आता। गेट का मतलब होता है सर हासिल करना, बस ये तुम्हारी नॉलेज है। गेट के मीनिंग्स पढ़ लो, अगर तुम लोग कहते हो तुम्हें गेट आता है तो मुझे गेट लिख कर दिखा दो, ये सारे मीनिंग्स 27 मीनिंग्स है गेट के। उसके बाद इसके ऊपर 14 idioms है और तकरीबन 40 phrasal verbs है। सिर्फ गेट पढ़ाने में मैंने एक सेशन में पढ़ाए थे, फिजिकल क्लास में बच्चों को गेट पढ़ाया था, 8 दिन, 1 घंटा 8 दिन तक पढ़ाया था मैंने। 8 lectures I delivered only on गेट। यादगार क्लास सेशंस थे वो, बच्चों ने पार्टी रखी थी उस क्लास से, आपने गेट पढ़ाया। काश हमें कोई ऐसे ही सारे वर्ड्स पढ़ा दे। मैंने कहा ये मैंने समझा दिया कि एक वर्ड को पढ़ा कैसे जाता है। भाई फॉर एग्जाम्पल आपने एक वर्ड पढ़ा मिस्टेक, आपको अरे सर इतना आसान वर्ड, कोई वोकैबुलरी अच्छी बताए। बेटा तुम लोग मिस्टेक से पहले डू लगाते हो, आई डू मिस्टेक। हमें ये डिक्शनरी बताती है कि मिस्टेक से पहले क्या क्या लगाया जाता है, और ये कहलाती है कोलोकेशन। आई बात समझ, कोलोकेशन क्या है? आपने मिस्टेक एक वर्ड याद करके अल्लाह हाफिज कर दिया, हाँ मिस्टेक का मतलब गलती, डाउन होता है, प्रोनंसिएशन भी सुन लिया, अरे भाई हो गया सब काम। अरे रुक तो जाओ, रुक तो जाए मैडम, रुक जाइए जरा, इसका मतलब ये तो देखे, मिस्टेक से पहले डू लगता है या मेक लगता है? ये तो हमने सोचा ही नहीं। आई मेक अ मिस्टेक, ओ आई सी, आई मेक अ मिस्टेक, डोंट वरी वी ऑल मेक मिस्टेक्स, यू आर मेकिंग अ बिग मिस्टेक। अब मिस्टेक से पहले क्या लगता है ये कौन बता रहा है तुम्हें? ये डिक्शनरी बता रही है। It's a common mistake. You must try to learn from your mistakes. ये dictionary बताती है कि तुम्हें ये तुम याद कर सकते हो word order. Learn from your mistakes. सीखो अपनी गलतियों से. Oh, I see. The mistake of doing something. I made the mistake. अब आ कब लगेगा, दा कब लगेगा, ये बता रहा है भाई। ये देखो लिखा हुआ है the mistake of doing something. ये हम नहीं बता दे, ये डिक्शनरी बताती है, हम याद करते हैं। ये होती है कोलोकेशन, जिसको याद किया जाता है, जो गोरे ने बनाकर दे दिया डिक्शनरी के अंदर। आई मेड द मिस्टेक ऑफ गिविंग हिम माय एड्रेस, इट इज अ मिस्टेक टू इग्नोर हिज ओपिनियन, इट वुड बी अ मिस्टेक टू इग्नोर हिज ओपिनियन, इट विल बी अ बिग मिस्टेक नॉट टू ज्वाइन प्रोफेशनल स्पोकन इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स। आई बात समझ अब आप लोगों को, ये होती है कोलोकेशन। उम्मीद है आपको आज के सेशन की बातें बहुत अच्छे से समझ आई होंगी। मैंने आपको एक असाइनमेंट दिया है, वो असाइनमेंट कौन सा है? यू हैव टू लिसन टू द प्रोनाउंसिएशन ऑफ दीज वर्ड्स विद देयर फैमिली नेम, ये नाउन है, वर्ब है, एडजेक्टिव है। और आपके व्हाट्सएप के ऊपर मैं आर्टिकल्स, प्रपोजिशन के लेक्चर्स, उसके नोट्स, उसके टेस्ट शेयर कर दूंगा। 10 दिन आपके पास है,
उन 10 दिनों में आपको उसको पूरा करना है, ठीक है। कल मेरी क्लास की टाइमिंग्स मैं आपको बता दूं, जो सेशन रिकॉर्डेड सुन रहे हैं यूट्यूब के ऊपर, सुबह में मेरी क्लास होगी 10 से 11, फिर दोपहर में मिलूंगा 4 से 5 और रात में लूंगा 9 से 10। अब आपके पास एक डिस्कशन क्लास का लिंक आ रहा है, आप लोग डिस्कशन क्लास को ज्वाइन कर लीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।